सरकारी खांसी की दवा पीने से 5 साल के बच्चे की मौत। दरअसल राजस्थान में सरकारी निशुल्क दवा योजना के तहत वितरित की जा रही खांसी की दवा को लेकर गंभीर मामला सामने आया है। सीकर जिले के खोरी ब्राह्मणान गांव में एक 5 साल के मासूम की मौत इस सिरप के सेवन के बाद हो गई, जबकि भरतपुर जिले में भी इसी दवा के चलते कई लोगों की तबीयत बिगड़ गई। हालात की गंभीरता को देखते हुए सरकार ने तत्काल प्रभाव से इस दवा के सभी बैच की आपूर्ति और उपयोग पर रोक लगा दी है और जांच के आदेश भी जारी किए हैं।